तो फ्रेंड ये जो आप स्ट्रेंजर का मिक्सर देख रहे हैं हमारे पास अभी 6 चैनल का, इसे मैं आज ही बनवा के लाया हूँ। इसमें प्रॉब्लम ये हुआ था कि जो भी वॉल्यूम हम छूते थे तो घरघराहट की आवाज़ आती थी। तो मैंने इसको मैकेनिक के पास ले गया तो वहाँ से हमें बताया गया कि इसमें 850 रुपये का खर्चा आया। ये जो आप टोटल ये 6 वॉल्यूम देख रहे हैं, इसका ये 6 वॉल्यूम जो है बदला गया और उसके बाद जो ऊपर का गेन है ये भी बदला गया। तो ये टोटल बोल रहे थे हमको कि 850 रुपये का खर्चा आया। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, ये देखिए यहाँ लिख भी दिया गया है कि 850 इसमें खर्च लगा। तो ये जो मिक्सर है ये धूल के कारण से ख़राब हो गया था, यानी कि इसके अंदर जो है धूल चला गया था। हम लोग जब भी बजा के आते थे तो ऐसे ही रख देते थे, जिस कारण से इसके अंदर धूल चला गया था तो ये ख़राब हो गया था फ्रेंड।